हेलो दोस्तों, नमस्ते। आशा करते हैं आप लोग अच्छे ही होंगे। आज बारिश हो रहा है दिल्ली के अंदर, बहुत अच्छा बारिश हो रहा है। तो आज बारिश में क्या मन करता है खाने को? तो आज बारिश में मन करता है प्याज का पकौड़ा खाने को। थोड़ी देर के लिए बाहर आए हुए थे, अब घर जाते के प्याज का पकौड़ा बनाते हैं। आप लोगों को भी खिलाएंगे और दिखाएंगे भी कि कैसे बनने है प्याज का पकौड़ा। तो चलिए घर चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं प्याज का पकौड़ा बना के। ये देखिए प्याज हमारा है, करीबन 1 किलो प्याज है हमारा। अब इसको काटते हैं और काट के फिर बनाते हैं इसका पकौड़ा। इस तरह से इसको छील लेंगे, छील के पानी में डालते जाएंगे क्योंकि प्याज ना बहुत आँखों में लगता है। फिर छिलका उतार के इसको पानी में डाल देने से 10 मिनट पानी में छोड़ देने से प्याज नहीं लगता है आँख में। ये देखिए हमारा प्याज सारा छिल चुका है। सारा छिल के प्याज को पानी में रखी हूँ। अब इसको बारीक बारीक से कटना है। ये जितना ही पतला पतला कटेगा प्याज ना, उतना ही पकौड़ा अच्छा होता है। एकदम बारीक इस तरह से इसको काटना है, एकदम पतला पतला। फिर सारा प्याज काट लेते हैं, फिर बनाते हैं। इस तरह से सारा प्याज काट लेंगे। देखिए हमारा सारा प्याज कट चुका है, कितना बारीक बारीक कटा है। प्याज तो कट चुका है लेकिन हरी मिर्च नहीं है। अब हरी मिर्च हम छत पर से तोड़ के लाएंगे। छत पर से हरी मिर्च तोड़ के लाते हैं क्योंकि ये तो छत से ही मिर्ची लानी पड़ेगी इसमें डालने के लिए। देखिए छत पे आ गए। देखिए छत पे कितना बारिश है, पूरा गीला गीला छत है। तो छत से मिर्ची लेते हैं। मिर्ची किधर है? मिर्ची ये रहा ना, मिर्ची तोड़ते हैं ना। ये देखिए ये हमारा मिर्ची फरा हुआ है, तो इसमें से मिर्ची लेंगे। इसी मिर्ची को पकौड़े में डालेंगे। अच्छा सा मिर्ची है, कुछ इस तरह का भी है। ये छोटी छोटी मिर्चियाँ हैं क्योंकि इतनी बारिश हुई है कि पूरा छत हमारा गीला हो चुका है। तो गीले में बाज़ार जा नहीं सकते हैं अभी। इसी से मिर्चा देखिए पूरा बादल लगा हुआ है आसमान में अच्छा सा। ये देखिए सारे पेड़ों में मैंने बहुत सारी मिर्ची लगाई है छत पे। देखिए अभी तो हमारा इतना ही मिर्ची में काम हो जाएगा, तो फिलहाल इतना ही। देखिए हमारे इसमें ये भी फरा है, एक तोरी भी फरा है, इसे भी तोड़ लेते हैं। इसको भी अच्छा सा बनाएंगे। ये भी हमारा हो ही गया। ये तोरी लंबी वाली मिर्ची तोड़ ले थोड़ा क्या। ये देखो ये लंबी वाली मिर्ची है, एक लंबी वाली मिर्ची उधर है, वो तोड़ लेते चलो। अभी इस तरह से ऊपर ऊपर करके रखा है। अभी इसमें एक ही फल हुआ है, धीरे धीरे इसमें फल होगा। इधर लंबा वाला मिर्ची दिखाते हैं। इसमें से ये है लंबी वाली मिर्ची हमारी। अभी बस ज़रूरत भर तोड़ते हैं, बाकी फिर देखिए ये मिर्ची हमने तोड़ के लेके आई हूँ छत से। एक तोरी भी है, उसको भी इसी में डाल देंगे, पकौड़ा बन जाएगा हमारा। देखिए हमारा मिर्ची लाल, हरा, पीला सब तरह का मिर्ची है और तोरी है, इसे भी बनाएंगे। और ये हमारा प्याज भी कट के रेडी हो गया है सारा। ये हमने बर्तन लिया है, अब इसमें प्याज डालते हैं, बेसन डालते हैं। फिर देखिए लंबा वाला मिर्ची हमारा कट गया है पकौड़ा के लिए। मिर्ची एक कटोरी बेसन लिया हमने, बेसन डालेंगे इसमें। अब इसमें डालेंगे हल्दी 1 चम्मच, 1.5 चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाला। 1 चम्मच गरम मसाला है, 1 चम्मच धनिया पाउडर है और ये 1 चम्मच इसमें डालना है। 1 चम्मच के बराबर में इसमें जीरा डालना है और थोड़ी सी इसमें जीरा पाउडर भी डालना है।
1 चम्मच हमने जीरा पाउडर भी डाला है इसमें। और नमक हम सबसे लास्ट में इसमें मिक्स करेंगे, पहले से ही अच्छे से ऐसे मिला लेते हैं, नमक लास्ट में डालेंगे क्योंकि नमक से इसमें पानी बहुत ज़्यादा निकलता है, छोड़ता है इसमें, तो नमक सबसे लास्ट में। इसमें करारा के लिए इसमें थोड़ी सी ना सूजी भी डालेंगे इसमें, छोटी सी 1 कटोरी बेसन है तो उसमें 1/4 इसमें सूजी डालेंगे, इसलिए हमारा पकौड़ा ना बहुत ज़्यादा कुरकुरा होता है सूजी से। देखिए इसमें हम नमक डालते हैं स्वाद अनुसार। नमक इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे। अभी अच्छे से फिर मिलाएंगे इसको, दोनों हाथ मुझे लग रहा है डालनी पड़ेगी इसमें। स्टार्ट। देखिए इसको छील दी हूँ अच्छे से। अब इसको पतला पतला इसी में काटना है ताकि हमारा प्याज में ही मिक्स हो जाएगा। ये भी तोरी एक ही भरा हुआ था तो इसको फिर कहाँ सब्जी में डालेंगे, फिर इसको इसी में पकौड़ा ही बना के खा लेंगे, अच्छा रहेगा। देखिए अब इसी को इसी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारा कढ़ाई भी तब तक गर्म हो रहा है, कढ़ाई भी चढ़ा दी हूँ। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है और कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल, क्योंकि हमें पकौड़ा तलना है तो तेल थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा, जो कि हमारा पकौड़ा अच्छे से तले। अब गरम होने देते हैं तेल को अच्छे से। देखिए हमारा अच्छे से तैयार हो गया है बैटर। तेल हमारा गरम हुआ है कि नहीं? हाँ हमारा तेल तो गरम हो गया है। देखिए इस तरह से कर करके प्याज का पकौड़ा हमें डालते जाना है। देखिए इस तरह से बनाना है प्याज का पकौड़ा। देखिए इस तरह से गोल गोल करके पकौड़ा इसमें डालते जाना है। सारा पकौड़ा को इस तरह से करके कढ़ाई में डाल देंगे, इस तरह से डालेंगे। बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है पकौड़ा का। बनाने के बाद तो कंट्रोल नहीं होगा, चाय पकौड़ा तो खाना ही पड़ेगा। देखिए अच्छा से मैंने सारा पकौड़ा इसमें डाल दी हूँ। अब इसको देखते हैं पलट के पका है कि नहीं। एक साइड से लाल हो गया हमारा पकौड़ा, तो इसके सारे पकौड़े को पलट देंगे इस तरह से। सारा पकौड़ा दूसरी साइड लाल होने देते हैं इसको अच्छे से। एक साइड लाल हो गया है। आंच धीमी रखेंगे क्योंकि धीरे धीरे अच्छा सा कुरकुरा हमें बनाना है इसको, तो अच्छे से कुरकुरा होगा कम आंच पे। देखिए बीच बीच में इसको इस तरह से चलाते रहेंगे। अभी हमारा थोड़ा और लाल होगा पकौड़ा अच्छे से, अभी लाल नहीं हुआ है, अभी थोड़ा कम ही कुरकुरा है, तो इसको अभी और कुरकुरा करना है, फिर निकालेंगे। दो मिनट रुक जाओ, बना देना।
ये देखिए हमारा पकोड़ा गर्मा गर्म बन के तैयार हो गया है, कुरकुरा भी हो गया, अच्छा सा लाल हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं अच्छे से। इस तरह से सारा पकोड़ा तल के निकाल लेंगे, फिर चाय के साथ आपको दिखाते हैं सर्व करके। चल ठीक, देखिए साथ में हमारा चाय भी बन रहा है, तो चाय भी हमारा रेडी है। चलिए चाय को छानते हैं। चाय और पकोड़ा बन के तैयार है। चाय भी थोड़ा सा आपका इसमें गिर गया है। अच्छा, और खाइए गर्मा गर्म, बारिश का आनंद उठाइए चाय पकोड़ा खा करके। पकौड़ा तो देखने में अच्छा लग रहा है। चाय और चटनी भी है। अच्छा, चटनी भी हमने बनाया, टमाटर और मूंगफली का चटनी है। चाय भी खूबसूरत है। वाह, चटनी साथ वाह। पकोड़ा खा के मजा आ गया। खुद ही बनाओ खुद ही खाओ। हाँ, और क्या, चाय और पकोड़ा मजा आ जाएगा खा के।